कितने का है? 200 रुपये का एक पासपोर्ट अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या नाम है आपका भाई? तो भाई ये क्या चीज़ है? ये मगज़ है और ये बोनस है और अपना ये वाला आगे वाला और ये वाला लाल माश है और ये अपना कीमा है, कीमा। अच्छी आइटम पड़ी हुई है यहाँ पे। ये मगज़ देखिए भाई कितना प्यारा लग रहा है। मैं अमेरिका से मंगवा लूँगा। ये पे चपाती बना रहे हैं। भाई अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? खान मोहम्मद। ये 25 का पड़ा है क्या? कितने का पड़ा है ये? 25 रुपये का।
कब से काम कर रहे हैं यहाँ पे? कब से काम कर रहे हैं? 4-5 साल हो गए। 4-5 साल से। ये भाई 5 साल से काम कर रहे हैं, प्रोडक्ट माशा कितना अच्छा लगाते हैं। ये देखें, ये प्रोडक्ट तैयार हो गया है।